आज हम बात करने वाले हीरो होंडा प्लेजर स्कूटी के लिए ऑयल का लेवल, ऑयल का कितना रहता है, कैसा चेक किया जाता है, वो ये तरीका है। ये देखो, ये ऑयल का नट है, ये वाइट वाला दिख रहा है ना, ये ऑयल का नट है। ऐसे ये हाथ से भी खुलता है और जाम रहेगा तो पकड़ से भी खुलेगा। ठीक है, ये ऐसा खोल करके इसको बाहर निकाल लिए। बाहर निकाल करके इसको ये देखो ऐसे अच्छे कपड़े से पूरा इसको गेज को साफ करके क्लीन करने का, थोड़ा भी गीला नहीं रहेगा। ये पूरा साफ हो गया। अभी वापस से इसको जो है इसके अंदर लगा के वापस से हाथ से इसको फुल टाइट करने का। ठीक है, फुल टाइट करने के बाद फिर लूज करके फिर आप ऐसे इसको बाहर निकाल के फिर आप लेवल देख सकते हैं। देखो ये लेवल यहाँ तक जो है परफेक्ट है। ठीक है, ये दोनों साइड भी देख सकते हैं, ये साइड भी और ये साइड भी। अब दोनों साइड जो है लेवल देख करके यहाँ तक इसका मार्किंग जगह है, यहाँ तक होना चाहिए। और इसको चेक करने का एक और इसका तरीका रीज़न है, सुबह मॉर्निंग में गाड़ी चालू करने से पहले, गाड़ी जब रात भर पूरी खड़ी रहती है, ठंडी रहती है, पूरा ऑयल जो है इंजन का एक जगह जमा रहता है, तभी उस टाइम इसका ऑयल चेक करेंगे तो सबसे बेहतर रहेगा, अच्छा रहेगा। ठीक है।